नींबू पानी ले लिया भाजी। अरे बबुआ, ये क्या कर दिया? कितने मुश्किल से नींबू पानी का पैसा जमा किए थे। ये डिब्बा हमको दे दो बबुआ और गाड़ी चलाओ। अरे हमको तो लेके चल बबुआ। हम पहुंच गए भाजी। भाईजी, ओ भाईजी कहाँ गए भाईजी? गाड़ी में चढ़े कि नहीं भाईजी? भाईजी आप कहाँ है भाईजी? अरे जल्दी से लेके आइए, हमको नींबू पानी पीना है भाईजी। ठीक कह रहे हो बबुआ, थोड़ा अंदर चलो, नींबू पानी हम लेके आए हैं, अच्छे से पिलाएंगे। थोड़ा मीठा नमकीन लाने जा रहे हैं भाईजी। अरे कोई बात नहीं, मीठा नमकीन भी लाए हैं।